हेलो दोस्तों, हम फिर हाजिर हैं एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आज हम डिस्कस करने वाले हैं एयर कंडीशन के बारे में कि कितनी कस्टम ड्यूटीज़ होती है एयर कंडीशन की और इसकी कस्टम वैल्यू क्या है, हम कैसे इसकी कस्टम वैल्यू निकालें। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाजमी आप एंड तक देखिएगा, क्योंकि एंड में हम इसकी रिस्ट्रिक्शन, इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन वगैरह भी डिस्कस करने वाले हैं कि किन कंडीशन पे पाकिस्तान में आप इस एयर कंडीशंस को, चाहे वो विंडो हो, कूलर हो, स्टैंडिंग कंडीशन में हो, सीलिंग हो, कोई किसी भी तरह का एयर कंडीशन हो, उनके ऊपर कंडीशंस हम डिस्कस करेंगे। उनकी क्या कंडीशन है, किन कंडीशन पे रिस्ट्रिक्शन डिस्कस करेंगे कि आया न्यू इंपोर्ट कर सकते हो या ओल्ड सेकंड हैंड कंडीशन में इंपोर्ट कर सकते हो। सब चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं वीडियो के एंड में। सो लाजमी इस वीडियो को एंड तक देखिएगा दोस्तों। इस वीडियो को आगाज करने से पहले दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि एनवीजे डेवलपर्स एंड डिजाइनर्स ये हमारे स्पॉन्सर्स हैं। ये सिर्फ 9,000 रुपये में आपके बिजनेस की प्रोफेशनल और मोबाइल फ्रेंडली वेबसाइट ये आपको बनाकर देंगे और साथ में डोमेन और होस्टिंग बिल्कुल देंगे, फ्री देंगे आपको। अगर आप अपने बिजनेस की वेबसाइट बनाना चाह रहे हो तो आप इनको इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों, चलते हैं हम आज के वीडियो की तरफ। दोस्तों, एयर कंडीशन का जो एच कोड है, जो हमने यहाँ जो लिखा है 8415.10, दोस्तों एच कोड जो है आप यहाँ से देख सकते हो कि ये जो एच कोड हमने लिखा है ये स्प्लिट टाइप के एसी का है। विंडो एसी का एच कोड ये है 1010। ड्यूटी टैक्सेस सेम ही है सबके, तो एच कोड आप देख लीजिएगा, ये इसका एच कोड है। इस एच कोड के अगेंस्ट हमने ड्यूटी टैक्सेस निकाले हैं। ये सेल्फ कंटेन एंड स्प्लिट टाइप कंप्रेसिंग ऑफ इनर एंड आउटर यूनिट, तो ये इस तरह के होते हैं। जो स्टैंडिंग जो अभी जो आए हैं वो इस तरह के एसीज जो हैं ये इसी में आते हैं, इस कैटेगरीज के अंदर। तो दोस्तों, इस एच कोड के अगेंस्ट जो हमारे पास ड्यूटी टैक्सेस आ रहे हैं, कस्टम ड्यूटी 20% है, एडिशनल कस्टम ड्यूटी 1% है, सेल्स टैक्स 17% है और एडिशनल सेल्स टैक्स जो है वो 3% है। रेगुलेटरी ड्यूटी जो आरडी है वो 40% है। इनकम टैक्स अगर आप फाइलर हो तो 6%, अदरवाइज 9% होगा। दोस्तों, एक चीज़ जो यहाँ पे याद रखने की वो है एडिशनल सेल्स टैक्स। एडिशनल सेल्स टैक्स उस कंडीशन में इम्पोज होता है आप पर जब आप जो एयर कंडीशन है वो कमर्शियली पर्पस के लिए लेके आ रहे हो, यानी आपको उसको बेचने की नीयत से लेके आ रहे हो, तो आपको सेल्स टैक्स ये देना होता है, एडिशनल सेल्स टैक्स 3%, अदरवाइज नहीं। अगर आप इसको नॉन कमर्शियली, इसको आप पर्सनल यूज़ के लिए अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो तो एडिशनल सेल्स टैक्स नहीं लगता आपके ऊपर, ये एडिशनल सेल्स टैक्स नहीं लगता। तो ये चीज़ मैं आपको एग्जांपल्स के थ्रू भी समझाने की कोशिश करूंगा, लेकिन इससे पहले हम इसकी कस्टम वैल्यू डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। वैल्यूएशन रूलिंग जो होती है इसकी दोस्तों यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ये जो वैल्यूएशन रूलिंग मैं अब यहाँ से डिस्कस करने वाला हूँ आपसे, तो आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो। आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो इस वीडियो के थ्रू। तो दोस्तों, ये वैल्यूएशन रूलिंग है, इसकी एफबीआर ने सारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं तकरीबन जो है वो धीरे धीरे सारे प्रोडक्ट्स को वैल्यूएशन रूलिंग वो इशू कर रहे हैं तकरीबन हर प्रोडक्ट की। ये जो वैल्यूएशन रूलिंग है ये सिर्फ एयर कंडीशन की है, तो इसकी वैल्यूएशन रूलिंग नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं दोस्तों। हम डिस्कस करते हैं, नीचे आते हैं। आप नीचे देखोगे यहाँ सारे प्रोडक्ट्स दिए हुए हैं, उनकी स्पेसिफिकेशन वगैरह, डिस्क्रिप्शन वगैरह दी हुई है। तो आप ये डाउनलोड कर लोगे, ये इस तरह से आ जाएगा। और आप इसको चेक कैसे करोगे दोस्तों, यहाँ पे देखने वाली चीज़ें हैं कि यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स दी हुई है कि आप किस तरह का एसी मंगवा रहे हो। यहाँ पर लिखा हुआ वॉल माउंटेड। अब यहाँ पर स्प्लिट टाइप का जो एसी है, अगर वो दीवार पे लगने वाला एसी है तो यहाँ पे इन्होंने BTU दिया हुआ है 1200 BTU तक। और आप इसी से आगे आप चलते हो तो आप यहाँ देखो ओरिजिन दिया हुआ है। आप पहले डिस्क्रिप्शन चेक करोगे, फिर ओरिजिन चेक करोगे। ओरिजिन मतलब कहाँ से लेके आ रहे हो, वो कहाँ से इंपोर्ट करके लेके आ रहे हो। चाइना से लेके आ रहे हो तो उसकी प्राइस ये होगी। ये जो प्राइस यहाँ पर दी हुई है दोस्तों, इसको भी दो कैटेगराइज कॉलम के अंदर लिखा हुआ है, एक तो है कन्वेंशनल और दूसरा इन्वर्टर। ये जो एसी आप लेके आ रहे हो कौन सा है, ये कन्वेंशन है, नॉर्मल एसी है या इन्वर्टर एसी है। जो आजकल देख रहे हो नए इन्वर्टर वाले एसी आए हुए हैं, तो इन्वर्टर एसी है तो उसकी प्राइस ये होगी, और अगर नॉर्मल कन्वेंशनल एसी है तो उसकी प्राइस ये होगी। दोस्तों, ये जो प्राइस दी हुई है ये क्या है, आप ऊपर देख सकते हो कस्टम वैल्यू यहाँ पे लिखा हुआ है $US पर सेट। ये जो वैल्यू जो दी हुई है ये $US पर सेट की वैल्यू दी हुई है। तो अगर आप चाइना से लेके आ रहे हो, वॉल माउंट जो है वो 1200 BTU का एसी है, अगर आप चाइना से लेके आ रहे हो तो उसकी नॉर्मल एसी जो है वो $190 का पड़ेगा, कस्टम वैल्यू है उसकी। और अगर इन्वर्टर वाला एसी है वही, तो वो $240 का पड़ेगा एक एसी। इसी तरीके से अगर आप फार ईस्ट से लेके आ रहे हो तो 230
डॉलर का पड़ेगा, और ऐसे ही इन्वर्टर वाला 275 का पड़ेगा। इसी तरीके से अगर आप जापानी, यूरोप या यूएसए से लेके आ रहे हो तो उसका जो प्राइस है वो है $280, और इन्वर्टर वाला है वो $350। तो दोस्तों ये इसी तरीके से आप सब चीज़ें देख लोगे। बीटीयू जो है वो कार्ड के ऊपर मेंशन होता है, जो आप परचेज कर रहे हो तो आप वो जिससे परचेज कर रहे हो उसे आप देख सकते हो, या तो एसी के जो आउटर है उसके जो स्टिकर लगा होता है वहाँ पर भी ये बीटीयूज वगैरह लिखे होते हैं, तो वहाँ से भी आप देख सकते हो। और इसी तरीके से वॉल माउंट अगर 18,000 बीटीयू का है तो उसके ऊपर इसी तरीके से ये सब चीज़ें लागू होती हैं। आप ये देख सकते हो यहाँ पे सब चीज़ें इसी तरीके से जैसे मैंने ऊपर से समझाया, इसी तरीके से आप चीज़ें देख लोगे। और इसका फिर चेक करोगे, ओरिजिन चेक करोगे, और आपका कन्वेंशन नॉर्मल है या इन्वर्टर वाला है, यहाँ से इस तरह से देख लोगे। अब ये देख सकते हो कि ये फ्लोर स्टैंडिंग जो एसीज आते हैं, आपने देखा होगा कॉर्नर एसी भी जिसको कह रहे होते हैं, स्टैंडिंग कंडीशन में जो आ रहे होते हैं, तो उसके भी वैल्यू अब यहाँ से निकाल सकते हो। आप कहाँ से इसको लेके आ रहे हो, चाइना से लेके आ रहे हो, फार ईस्ट से, जापान से, अदर ओरिजिन से अगर आप लेके आ रहे हो, तो इस तरह से ये सब वैल्यू यहाँ पे दी हुई है। आप यहाँ से अपनी वैल्यू चेक कर लोगे। अब यहाँ पर विंडो एसी का भी दिया हुआ है कि 1 टन का विंडो एसी है, उसकी वैल्यू जो है वो 100 भी। अब विंडो एसी में तो वो स्प्लिट वगैरह नहीं होता, वो तो नॉर्मली होता है। तो यहाँ पे इन्होंने देखो, अब यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे और कोई दूसरा उन्होंने कॉलम नहीं नज़र आ रहा। विंडो एसी जो है वो $150 का है, अगर आप चाइना से मंगवाते हो पारिस से तो 145 का। इसी तरीके से नीचे आप अपनी डिटेल्स जो है वो आप देख लोगे। पोर्टेबल एसी के भी आप नीचे उन्होंने दिए हुए हैं। एसी पोर्टेबल एसी जो हैं, एयर कंडीशनर्स जो हैं वो 1200 BTU तक की उन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है कि चाइना से इंपोर्ट करो तो ये प्राइस है। इस तरीके से आप अपनी प्राइस यहाँ पे देख लोगे, क्योंकि जो दोस्तों ये प्राइस जो है ये बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि ड्यूटी टैक्सेस जो होते हैं वो इन्हीं प्राइस के ऊपर ही लगती है, कि आपने जो कस्टम वैल्यूज़ के ऊपर लगती है। तो ये कस्टम वैल्यूज़ ही इन्होंने डिक्लेयर की हुई हैं, और ये डिक्लेयर करने का मकसद ये होता है कि वर्ल्ड वाइड जो हैं जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी प्राइस क्या होती हैं। अक्सर जो लोग हैं वो, जाहिर सी बात है, जब आप लेके आ रहे हो चीज़ तो आप चाहोगे कम से कम पैसे दें, ड्यूटी हम दें, आपको कम से कम ड्यूटी आप देकर आपका काम हो जाए। तो दोस्तों इस वजह से इन्होंने FBR वालों ने वैल्यूज़ जो है वो फिक्स कर दी हैं। इंटरनेशनल जो रेट्स चल रहे हैं सबके, तो उसके वजह से उन्होंने फिक्स की हुई है ये वैल्यू। तो ये देख लीजिएगा। तो हमने आपसे कहा था कि हम एग्जांपल्स के थ्रू भी समझाने की कोशिश करेंगे कि ये क्या है। तो दोस्तों हमने डिस्कस किया था यहाँ पर इस वैल्यूएशन रूलिंग के अंदर। दोस्तों अब हम यहाँ फ़र्ज़ कर रहे हैं कि हम यहाँ पर हम लेके आ रहे हैं वॉल माउंट एसी लेके आ रहे हैं 1200 BTU का, और हम लेके आ रहे हैं जापान से। तो हमने और इन्वर्टर वाला एसी है हमारा, तो हम ले रहे हैं $350 का हमने एक एसी लिया है। तो दोस्तों ये एग्जांपल्स, ये $350 का हमने एक एसी लिया, $350 का हमने एक एसी लिया है, सॉरी, और एक पीस हमने लिया है इसकी। तो इसकी जो ड्यूटी हमने बताई थी उसको एग्जांपल्स के थ्रू भी समझाने की हम कोशिश कर रहे हैं कि दोस्तों एक जो आपने एसी लिया है $350 का, तो हम इसको कन्वर्ट करते हैं पाक रुपीज़ में। हम इसको कन्वर्ट करते हैं, मतलब 40,000 रुपये का आपने एसी लिया है। अब 40,000 रुपये का एसी के ऊपर आपको दोस्तों 52,000 रुपये तो आपको ड्यूटी टैक्सेस देने पड़ेंगे। 52,000 टैक्सेस आपको देने पड़ेंगे दोस्तों। ये जो हमने दी हुई है जापानी अच्छे वाले एसी के लिए दी हुई है। अब ये डिपेंड करता है कि अगर हम इस तरह से कम वाले हैं तो ड्यूटी कम बनती है। हम यहाँ जापानी एसी लेके आ रहे हैं 350, इन्वर्टर वाला लेके आ रहे हैं तो इसकी ड्यूटी टैक्सेस ज़्यादा होती हैं दोस्तों। अगर आप एक एसी लेके आ रहे हो जिसकी प्राइस 40,000 रुपये है वहाँ पर, अब यहाँ लेकर आओगे तो आपको तकरीबन 52,000 तो आपको ड्यूटी टैक्सेस देने पड़ेंगे यहाँ पर। तो ये बहुत महंगा होगा, और आपको यहाँ पता है जैसे कि जो आप एसी लेने जाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा महंगे पड़ रहे होते हैं। उसकी एक वजह यही भी होती है कि ड्यूटी बहुत ज़्यादा है दोस्तों। सिर्फ इसमें 40% तो उन्होंने RD कर दी है, 40% सिर्फ RD है, अदरवाइज़ ये इतना नहीं था। 40% सिर्फ RD हो गई है। हमें पता है कि बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्या कर सकते हैं दोस्तों। तो हमने ये डिस्कस किया दोस्तों कि ये अब क्या क्या चीज़ें इसके अंदर हैं। वैल्यूएशन रूलिंग जो अभी हमने डिस्कस किया उसको आप इस लिंक के थ्रू डाउनलोड कर सकते हो। आप यहाँ इसको डाउनलोड कर लोगे। तो दोस्तों मैंने वीडियो के शुरू में कहा था कि हम वीडियो के एंड में हम डिस्कस करेंगे इसकी कुछ रिस्ट्रिक्शंस वगैरह। तो दोस्तों इसको आप यूज़ कंडीशन में इंपोर्ट नहीं कर सकते, बैंड है ये। अब न्यू कंडीशन में इसको इंपोर्ट कर सकते हो, सिर्फ न्यू कंडीशन में, यूज़ कंडीशन में इसको इंपोर्ट नहीं कर सकते।
और एक और चीज़ है दोस्तों इसके अंदर, वो है अगर ये आपका जो आप एसी आप इंपोर्ट कर रहे हो ये CFS गैस बेस्ड रेफ्रिजरेटर है या CFS बेस्ड कंप्रेसर है इसका, तो भी ये बैन है, आप इंपोर्ट नहीं कर सकते हो। CFS बेस्ड गैस कंप्रेसर जो हैं वो चाहे वो रेफ्रिजरेटर हो, डीप फ्रीज़र हो, अदर रेफ्रिजरेटिंग कूलिंग या चिलिंग इक्विपमेंट हो, कोई भी किसी भी तरह का हो, आप CFS बेस्ड कंप्रेसर इंपोर्ट नहीं कर सकते, पाकिस्तान में बैन है दोस्तों। नोट कर लें ये चीज़ें, काफ़ी इश्यूज़ होते हैं फिर यहाँ पर। इसी तरीके से आप इसको सेकंड हैंड कंडीशन में इसको इंपोर्ट नहीं कर सकते, सेकंड हैंड कंडीशन के अंदर भी इंपोर्ट नहीं कर सकते इसके अंदर। तो दोस्तों यही वो चीज़ें थी जो रिस्ट्रिक्शंस इसके ऊपर हैं, जो मैंने आपको वीडियो के शुरू में कहा था। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा, हमने एक्सप्लेन करने की यहाँ कोशिश की। अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आया या कुछ भी पूछना हो या किसी भी प्रोडक्ट की ड्यूटी टैक्सेस कंफर्म करनी हो तो आप कमेंट्स में हमें दे दें, हम आपको लाजमी रिप्लाई करेंगे। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम मज़ीद और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाते रहें और अपने भाइयों की मदद करते रहें। तो दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।